सावन का महीना था। जंगल में एक खूबसूरत मोर नाच रहा था। कुछ ही दूर एक शिकारी उस पर घात लगाकर बैठा था। शिकारी ने बंदूक से निशाना लगाया। ये सब पेड़ पर बैठी मुनमुन चिड़िया ने देख लिया था और इससे पहले कि वो ट्रिगर दबाता, मुनमुन ने उसके चेहरे पर जाकर पंख फड़फड़ाया और उसका निशाना चूक गया। बंदूक ऊपर की ओर चली गई। ऊपर से उड़ते हुए चील और उसका बच्चा जा रहे थे। गोली चील के बच्चे को लग गई। यहाँ मुनमुन भी वहाँ से भाग गई, लेकिन चील की नज़र बहुत तेज़ होती है। वो मुनमुन को देख लेता है। आपको क्या लगता है, सच में चील की नज़र इतनी तेज़ होती है? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चील का बच्चा ज़मीन पर गिर जाता है, जहाँ पर मोर छुपा हुआ था। मोर देखता है कि बच्चा घायल पड़ा हुआ है। वो उसे तुरंत उठाकर अपने साथ ले जाता है। चील को अब ऐसा लगता है कि उसके बच्चे की मौत हो गई है और वो उसका जिम्मेदार मुनमुन चिड़िया को समझने लगता है और बोलता है, मैं अपने बच्चे की मौत का बदला इस चिड़िया से लेकर रहूंगा। मैं इसके बच्चे को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा। और यहाँ मुनमुन